सत श्री अकाल जी, मैं नवजोत की ग्लोबल इमीग्रेशन तो अज आप गल कर रहे हैं जिन्हें साडे ट्रक ड्राइवर वीर गल्फ च काम करते हैं तो कैनेडा मूव होना चाहते हैं तो उन्होंने लिए गोल्डन अपॉर्चुनिटी है जी। वो किदा है कि अगर तुहाडे कोल 2 साल का ट्रैकिंग का एक्सपीरियंस आ, तुहाडा वीजा ट्रक ड्राइवर का ही लगे हुआ है तुहाडे पासपोर्ट ते, तुहाडे कोल रीडिंग चो 4, राइटिंग लिसनिंग स्पीकिंग चो 5 बैंड ने, तुसीं कैनेडा जाने का अपना सपना पूरा कर सकते हो। हुण कैनेडियन गवर्नमेंट ने जिहड़ा ट्रक ड्राइवर का ऑक्यूपेशन है उन्होंने एसेंशियल सर्विसेज में ऐड कर दिता। इसका बेनिफिट की है कि तुहाडी जिहड़ी वीजा की प्रोसैसिंग है बहुत फास्ट होगी क्योंकि उत्थे ट्रक ड्राइवर्स की बहुत लोड़ है। सैकेंड मैं कह रहा उन्होंने बायोमैट्रिक जी ऑप्शन है वो स्किप कर दी कि तुसीं जिहड़े बायोमैट्रिक्स ने उत्थे पहुंचने तो बाद दैट मीनस तुसीं जदों लैंड होवोगे कैनेडा दे विच उत्थे जाके बॉर्डर ते भी करा सकते हो। हुण ट्रक ड्राइवर की बहुत ज्यादा लोड़ है उत्थे कैनेडा दे विच। अगर तुसीं अपना कैनेडा जाने का सुपना पूरा करना चाहते हो तो साडे कोल अप्लाई करो। साडे कोल प्री अप्रूव्ड LMIA अवेलेबल है जिहदे विच अल्बर्टा, मैनीटोबा, टोरंटो, वैंकूवर, नोवा स्कोशिया इन सारिया स्टेट दी साडे कोल LMIA अवेलेबल ने। तुसीं अगर अपना कैनेडा जाने का सुपना पूरा करना चाहते हो सानू साडे किहड़े नंबर पर कॉन्टैक्ट करो की ग्लोबल इमीग्रेशन। थैंक यू सो मच।